नमस्ते दोस्तों, मैं ग्रीन डॉक्टर अपर्णा गुप्ता आज आपके साथ कुछ नेचुरोपैथी टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जो आज लॉकडाउन के समय में बहुत जरूरी है। ग्रीन डॉक्टर इटसेल्फ हमें बताता है कि ग्रीन डॉक्टर कभी कोई हार्मफुल नहीं होते हैं। मतलब हम जो भी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं इसमें वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होती है, पॉकेट फ्रेंडली होती है। नेचुरोपैथी एक ऐसा सिस्टम है जिसमें सिर्फ हम मिट्टी, पानी, धूप, हवा एंड मिनरल्स का यूज करते हैं। तो मैं आपके साथ वही कुछ टिप्स शेयर करने जा रही हूँ। आई होप यू लाइक देम एंड यू इम्प्लीमेंट देम। सो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सर्दी खांसी, सिंपल सर्दी खांसी जो हमारे नाक में दम कर देता है। मैंने हमेशा अपनी मम्मी से सुना है और देखा भी है, और आज मैं आपसे भी वही शेयर करने जा रही हूँ। सिंपल स्टीम थेरेपी। आप सब सिंपल स्टीम थेरेपी को जानते हैं पर वो अधूरा है। मैं आपको नेचुरोपैथी, साइंटिफिक नेचुरोपैथी से इसे कंबाइन कर रही हूँ। एंड लेट अस स्टार्ट आवर फर्स्ट थेरेपी फॉर कोल्ड एंड कफ। तो चलिए शुरू करते हैं। अब सर्दी खांसी को घर से भगाने का इलाज, और इसके लिए आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। All the things are easily available at home. You all need is just an evaporizer. छोटा सा इवेपोराइजर इजीली अवेलेबल होता है मेडिकल स्टोर्स में। तो ये हमने लिया है इवेपोराइजर। एंड इवेपोराइजर के साथ मेरे पास है यहाँ सादा पानी बॉटल में। इवेपोराइजर के साथ आते हैं 2 नोजल। देन मेरे पास है यहाँ एक बड़ा टॉवल और 2 छोटे टॉवल, सादा पानी, ठंडा पानी, 3 एसेंशियल ऑयल्स है मेरे पास। यहाँ मेरे पास है लेमन ग्रास, यूकलिप्टस और है मेरे पास पेपरमिंट। अब ये 3 चीजें ना हो तो हमारे पास है हमारा सिंपल सा बाम। आई रिकमेंड पतंजलि। मैं पतंजलि यूज करती हूँ बिकॉज इट वर्क्स लाइक मिरेकल समटाइम। सो लेट अस स्टार्ट। ये लिया हमने हमारा इवेपोराइजर, जिसमें हम डालेंगे हमारा सादा पानी। आप आरओ का पानी भी यूज कर सकते हैं, यू कैन यूज अल्कलाइन वाटर आल्सो, या प्लेन सादा कलर का पानी। तो हम इससे पहले पानी भर रहे हैं। मैंने इसे ऑलमोस्ट हाफ से ज्यादा फिल कर लिया है। इसे लिड क्लोज करेंगे। इसमें आप पहले से, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं, आप सिर्फ ऐसे ही लेना चाहते हैं, सादी सर्दी खांसी है तो आप इसे सादे पानी के साथ भी ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको सर्दी खांसी है तो आप यूकलिप्टस ऑयल डाल सकते हैं, जस्ट 2 ड्रॉप्स यूकलिप्टस ऑयल। क्लोज द लिड। एंड मैं इसके साथ आपको पहले बता रही हूँ, इसको क्लोज कर लिया। बहुत इजी टू हैंडल है। एंड अब मैं इसे स्विच ऑन कर रही हूँ, जिसके 2 मिनट में भाप आ जाएगी। ये स्टीम आप हमेशा ही लेते हैं, बट स्टीम के साथ मैं आपको कुछ और बताने जा रही हूँ जो है साइंटिफिक नेचुरोपैथी। साइंटिफिक नेचुरोपैथी इज ऑल अबाउट गर्म एंड ठंडा। आप हमेशा नेचुरोपैथी में आप सुनेंगे कि हमने गर्म मिला के, हमें गर्म में डाला था, फिर हमने ठंडे में डाला था। सो दिस इज नेचुरोपैथी। सो देखिए, इतने देर में हमने 2 मिनट बात करी और हमारे भाप भी आ गई। सो दिस स्टीम, हमारी भाप आ रही है। तो भाप के पहले हमें क्या करना है, वी नीड टू कीप और टावल। ये हमारा बड़ा टावल है। एंड बड़े टावल को हमें क्या करना है, सिर्फ ऐसा हल्का सा आपको कवर करना है अपने आप को। तो जो आपकी भाप है वो आपको लगेगी, क्योंकि भाप उड़ जाती है। जितना जितना आप ओपन में लेते हैं वो उड़ जाती है। तो यू नीड टू हैव क्लोज स्पेस। भाप आ गई है, गरम गरम भाप है, खाना है, इसको बच्चों के लिए है तो आप ये यूज कर सकते हैं। एंड अगर आप बड़े ले रहे हैं तो हम ये वाला यूज ले सकते हैं। सो लेट अस स्टार्ट। ये रहा हमारा टाल, बड़ा वाला टाल हम यूज कर रहे हैं, क्लीन टाल यूज कर रहे हैं। एंड हमें क्या करना है, हमें ऐसा घूंघट लेना है। यस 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 यस, हमें ऐसा घूंघट लेना है। एंड ऐसा हमें बाउ डाउन करना है और हमें स्टीम को खाना है। हाँ हाँ, आपने सही सुना, आपको इसे खाना है। डरने की कोई बात नहीं है, बहुत इजी है, बहुत सेफ है। बस थोड़े से प्रिकॉशंस रखने कि इसको टच नहीं करना है क्योंकि ये गर्म होता है। सो आपने एक घूंघट लिया है। गले में अगर खचखच है, खाइए इसको। नोज जैम है, सी
देखिए, जैसे ही आपको कफ आता है तो आपको उसे निकालना है, आपको उसे थूकना है। आप उसमें जाकर या तो आप टिश्यू की हेल्प से या तो आप पानी से आपको उसे साफ करना है। और स्टीम लीजिए एंड इट्स ऑल डन। तो हमने ले ली है हमारी भाप। तो हो गया अब हमारा गर्म स्टीम लेना। गर्म स्टीम के बाद हमने रख दिया हमारा बिग टॉवल नीचे। एंड उसके बाद लोग अक्सर कंप्लेन करते हैं कि हमने स्टीम ली पर हमें रिलैक्स नहीं लगा। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको रिलैक्स कैसे लगे। तो आपको पहले लेना है स्टीम। आपने गर्म जैसे ही लिया उसके बाद आपने स्विच ऑफ कर दिया एंड उसके बाद आपको सादे पानी से जहां जहां भी आपने स्टीम लिया है आपको बस उसे वाइप ऑफ कर देना है। पूरा फेस, नेक, नोज आपको पूरे क्लीन करना है। जो हमारे पोर्स हैं, जो ओपन पोर्स हैं और जो डेड स्किन है, टॉक्सिन्स हैं, सब इस गीले नैपकिन से आपको वाइप ऑफ कर देनी है। एंड इसके बाद आपको फिर से एक और गीला नैपकिन लेना है और उसे आपको इसे आपके नेक में फिक्स कर देना है। यस, लाइक दिस। एंड इसके ऊपर आप चाहें तो अगर आप सो रहे हैं या आप काम पर जा रहे हैं तो आप कैसे लेके जाएंगे, तो आप इसके ऊपर एक आप अपना मफलर बांध सकते हैं या एनीथिंग स्कार्फ, या आप इसके ऊपर आप टॉवल भी रखकर सो सकते हैं। तो इससे आपको खांसी में काफी आराम मिलेगा एंड हो सकता है कि आपकी खांसी ठीक हो जाए, कंजेशन ठीक हो जाए। रात की सूखी खांसी के लिए यस ऑल्सो फॉर दिस। सो वे दैट आपने देखा कि हमने स्टीम लिया। स्टीम के बाद हमने क्या किया, हमने कोल्ड कंप्रेस किया। हमने सिर्फ नैपकिन को सादे पानी में भिगो के यहाँ पर लगाया। एंड उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, जब आपने गीला कपड़ा लगाया उसके ऊपर आपको एक ड्राई नैपकिन और रखनी है। तो इसकी हेल्प से आपकी रात में जो सूखी खांसी है वो आप उसे काफी रिलैक्स हो जाएंगे। तो जस्ट ट्राई। आप इस थेरेपी को 4 to 5 टाइम्स अ डे कर सकते हैं। बिल्कुल साइड इफेक्ट फ्री है, पेनलेस है। सिर्फ स्टीम लेना है, गर्म करना है, ठंडा करना है, गर्म करना है, ठंडा करना है। सो दिस इज सिंपल नेचुरोपैथी, साइंटिफिक नेचुरोपैथी। सो आई रियली विश कि आप ये करें एंड प्लीज लेट मी नो आपको कितना रिलैक्स लगा। एंड आप इसे कोल्ड एंड कफ, कंजेशन, खराश, गले में स्वेलिंग है, उन सब के लिए आप इसे यूज कर सकते हैं। सो प्लीज लेट मी नो। थैंक यू सो मच। आई होप यू लाइक माई वीडियो।